अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता सब ठीक होगा, खैरियत से होंगे। आज हम जा रहे हैं केज में, बड़ा प्यारा केज है। हम जाते उधर जाके आपको दिखाते हैं। जाके हम मोटरसाइकिल पे जा रहे हैं। अहमद भाई भी मेरे साथ जा रही है। देखो तो हम मोटरसाइकिल चला रहे हैं ना। हाँ चलो ये अहमद भाई आ गए उनके गाइड है ना। ओए हाँ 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 जी, पालतू है ना। खरगोश रखा हुआ है दोस्तों, बड़ा प्यारा खरगोश है ये। देखो आपको रात किधर गया वो काफ़ी प्यारा यार दोस्तों में खरगोश रखा हुआ है। इन्होंने घर फिरता रहता है ऐसे ही आदि। वाह वाह वो देखो सामने फिरा, मैं देखा ना। इन्होंने घर से मैं पिंजरा लेने आया था। अहमद भी आ गए। हम चलते हैं इन्होंने ऊपर छत पे जाकर देखते हैं कौन सा पिंजरा है ठीक। आपको दिखाते हैं जाके, पापा से मिलते जाए। ऊपर पिंजरा पड़ा हुआ आपको दिखाते हैं। अपना है इनका अपना घर है। चलो ये आ गए ने। चुक लोगे अहमद भाई दसो। ये देखो हमने पिंजरा नीचे उतार लिया, लेके जाते हैं। अनु हम लेके जाएंगे मोटरसाइकिल पे उठा के। फोटो खींच के वापस जाना तो लेके चले अहमद भाई दसो। चलो उठाओ, शुक्रिया। हम पिंजरा ले लिए। चलो ही चल दोस्तों, हम पिंजरा ले आए हैं, आखिरकार पहुंच गए हैं। हम आ चुके हैं, रहमान भाई आए हम अली हसन साहब। हाँ जी किदा ये चिक्कू चिक्कू जा रहा है। चलो ये हमें भाई उठाओ पिंजरा, चले चले लेके ध्यान ना। चलो ये बड़ी मुश्किल से यार पिंजरा लेके आए हैं, वो सामने वाली मोटरसाइकिल से उठाया था। चलो ये हम पिंजरा ले आए हैं। ये देखो ये आ गया, बड़ी मुश्किल से यार उठाया था पिंजरा, बड़ी मुश्किल से लेके आए हैं उठा के। मेरे बाजू रह गए मोटरसाइकिल चला चलोगे। ये देखो मेरे कपड़ों का हाल देखो क्या हो गया, काफ़ी ज़्यादा गंदे हो चुके हैं। दोस्तों व्लॉग भी यहाँ पे एंड करते हैं। व्लॉग भी यहाँ पे एंड करते हैं। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाजमी लाइक करें, सब्सक्राइब लाजमी करें। अहमद भाई को भी मिलने क्या लाजमी लाइक करना, सब्सक्राइब लाजमी करना। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक से। अल्लाह हाफिज़।